Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Nahmaduhu wa nusalli ala rasulihil kareem. Amma ba'd. Fa'udhu billahi minash shaytani wajim. Bismillahir rahmanir rahim. وَقَدَا رَبُّكَ أَلَّا تَعْبُدُوا إِلَّا إِيَّاهُ وَبِالْوَالِدِينِ إِحْسَانًا صدق اللہ العظیم وصدق رسوله النبی الامین المتین المبین الكریم وَنَحْنُ عَلَىٰ ذَلِكَ لَمِنَ الشَّاهِدِينَ وَالشَّاكِرِينَ وَالْحَمْدُ لِلَّهِ رَبِّ الْعَالَمِينَ غَوْثِ عَظَمْ بَمَنِ بِسَرُو سَامَا مَدَدِ قبلے دی مددی کعبے ایمان مددی قادر جم نرے یا غوث عاظم میزنم دمز شیخ احمد رضا خان قطب عالم میزنم محترم سامین و حاضرین بغیر کسی تمہید کی آئیے ہم اور آپ سب سے پہلے حضور کو نور احمدی مصطفیٰ محمد مصطفیٰ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی بارگاہ میں درود پاک پڑھے پڑھئے بابا زبر اللہ مسلی علیہ سیدنا شفیعنا مولانا محمد بارک وسلم صلو علیہ صلاتم و سلام علیکہ یا رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم آواز نہیں آئی آپ سوچتے ہوں گے کوئی بھی آ رہے ہیں درود پڑھنے کو کہلوایا جا رہا ہے وہ اس لیے کہ حدیث پاک میں حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ تعالی عنہ فرماتے ہیں ان الدعاء موقوف بین السماء والارض لا يصعد منه الشيء حتى تصلي على نبيك حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ تعالی عنہ ارشاد فرماتے ہیں کہ انسان کا کوئی بھی عمل اللہ کی بارگاہ تک نہیں پہنچتا بلکہ اس کے عمل کو زمین و آسمان کے درمیان لٹکا دیا جاتا ہے کوئی بھی عمل رب کی بارگاہ کو نہیں پہنچتا حتی تسلی علی نبیک یہاں تک کہ وہ اپنے حضور سرور کائنات فخر موجودات صلی اللہ علیہ وسلم پر درود پاک نہ پڑھ لے جب انسان درود پاک پڑھ لیتا ہے تو پھر اس کے جو عمل ہوتے ہیں اس کے جو ذکر و اذکار ہوتے ہیں ان کا جو تسبیح و تحلیل ہوتا ہے وہ رب کی بارگاہ کو پہنچتا ہے سبحان اللہ زندہ آج ہمارا یہاں بیٹھنا رب کی بارگاہ کو پہنچے تو درود پاک پڑھے پڑھئے بابا زبرن اللہم صلی علی سیدنا شفیعنا مولانا محمد بارک وسلم صلو علیہ صلاة و سلام علیکہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم محترم سامنی کام میں نے جس آیت کریمہ کی تلاوت کرنے کا شرف حاصل کیا ہر ایک انسان جانتے ہیں کہ آیت کریمہ کو میں نے تلاوت کیا ہے اور میرا موضوع والدین پر ہے اللہ تبارک و تعالی اپنے قرآن عظیم و فرقان حمید میں اپنے کلام پاک میں ارشاد فرماتا ہے وَقَدَا رَبُّكَ أَلَّا تَعْبُدُ إِلَّا إِيَّهُ وَبِالْوَالِدِينِ حِسَانًا محترم سامعین کرام میں آپ کو بتا دینا چاہتا ہوں کہ اسلام ایک آفاقی مذہب ہے جس نے اپنے ماننے والوں کو زندگی کے ہر شعبہ کے لیے ایک مکمل و بمثال دستور اور ضابطہ عطا کیا ہے ایک انسان پر دوسرے انسان کے حقوق کیا ہے ان کی زندگی گزارنے کا طریقہ کیا ہے والدین کی خدمت کس طرح سے کرنی چاہیے حقوق کیسے کیا مراد ہوتا ہے ایک انسان پر دوسرے انسان کے حقوق کیا ہے اسلام نے ان کی مکمل تشریح کی ہے اگر حقوق کے لفظ کو غور سے دیکھا جائے تو معلوم چلے گا کہ یہ حق کی جمع ہے اور روایتوں میں آتا ہے کہ حقوق کی تین قسمیں ہیں ایک حقوق نفس ہے ایک حقوق اللہ ہے اور ایک حقوق العبادت ہے ایک حقوق اللہ یعنی نماز کی پابندی کرنا روزہ رکھنا زکوٰۃ ادا کرنا حج کعبہ کرنا ہے اور ایک حقوق نفس ہے یعنی اپنے نفس کے حقوق کی ادائیگی وہ یہ ہے کہ اپنے نفس کو گناہوں سے باز رکھنا ہے اپنے نفس کو شیاطینی حرکاتوں سے باز رکھنا ہے اور ایک حقوق العباد کہا جاتا ہے جنہیں ان حقوق العباد میں اگر سب سے بڑا مقام ہے ان حقوق العباد میں یعنی بندوں کے حقوق میں اگر کسی کا حق اللہ تبارک و تعالی نے بیان کیا ہے تو والدین کا برابر بیان کیا ہے تو والدین کے متعلق
बयान किया है, तभी तो अल्लाह तबारक व तआला ने कुरान करीम के कई मकाम पर, आप जो कुरान करीम पढ़ेंगे तो मालूम चलेगा कि एक मकाम पर नहीं बल्कि कई मकाम पर अल्लाह तबारक व तआला ने अपने हुकूक के साथ साथ, अपनी इदात के साथ साथ, अपनी इबादत के साथ साथ माँ बाप के हुकूक का जिक्र फरमाया है, माँ बाप के हुकूक का जिक्र फरमाया है, माँ बाप की इदात का जिक्र फरमाया है। अल्लाह तबारक व तआला अपने कुरान मजीद वो फुरकान हमीद में इरशाद फरमाता है, अल्लाह तअब्दु इल्ला इय्याहु व बिल वालिदैन एहसाना, तुम्हारे रब ने हुक्म दिया कि तुम अल्लाह के सिवा किसी की इबादत ना करो, व बिल वालिदैन एहसाना, और अपने वालिदैन के साथ हुस्न सुलूक करो। नारे रिसालत मसलक आला हजरत अजमत वाली बहन कॉन्फ्रेंस, नारे तकबीर हजरत काबे आजम मरकजी, किसी की इबादत ना करो, और अपने वालिदैन के साथ हुस्न सुलूक करो। जब इस आयत करीमा में गौर करेंगे तो पता चलेगा कि इस आयत करीमा के इब्तदाई हिस्सा में जो है कोई उम्र की कैद नहीं लगाई है, कोई उम्र की कैद नहीं लगाई है, लेकिन ऐलान फरमाया वो बिल वालिदैन एहसाना, अपने वालिदैन के साथ हुस्न सुलूक करो। देखो इसी आयत करीमा के जब आगे चलेंगे रब्बे कदीर इरशाद फरमाता है, इम्मा यबलुगन्ना इंतकल किबरु अहदुहुमा फला तकुल लहुमा उफ्फिन वला तनुरहुमा। ऐ लोगो सुनो, जब तुम्हारे वालिदैन बुजुर्गी को पहुंचाए, जब तुम्हारे वालिदैन बुढ़ापे को पहुंचाए, फला तकुल लहुमा उनसे तुम उफ तक ना कहो, उनसे तुम उफ तक ना कहो, कुल लहुमा कौलन करीमा, जब तुम उनसे बात करो तो के साथ बात करो, जब तुम उनसे बात करो तो अच्छी बात करो, उन्हें उफ तक भी ना कहो। वो कुरान करीम जो हमारी हिदायत के लिए नाज़िल किया गया है, कुरान करीम जो हमारी रहनुमाई के लिए नाज़िल किया है, उस मुकद्दस कलाम पाक में रब्बे कदीम ने इरशाद फरमाया, कहे मेरे बंदो सुनो, लहुमा उफ्यू वला तनरहुमा, के तुम अपने वालिदैन को उफ भी ना कहो, किसी भी चोट ना पहुंचाओ, तब सब खजाने इरफान में है कि अगर वालिदैन सामने मौजूद हो तो नाम भी ना लिया जाए, ये खिलाफ अदब है, और अगर सामने मौजूद ना हो उनका नाम ले सकते हैं। अब जरा बताइए आगे अल्लाह तबारक व तआला दूसरे मकाम पर इरशाद फरमाता है, वला तुशरिकु बी शयन व बिल वालिदैन एहसाना, ऐ लोगो सुनो, साथ किसी को शरीक ना ठहराओ, व बिल वालिदैन एहसाना, और अपने वालिदैन के साथ एहसान करो। रिसालत मसलक आला हजरत हजरत हाफिज कारी मुश्ताक साहब कबीरा खतीब आजम हिंदुस्तान माना जावेद अंजुम मरकजी, नारे तकबीर नारे रिसालत। अब देखिए कुरान करीम के कई मकाम पर, सिर्फ एक मकाम पर नहीं बल्कि कई मकाम पर अल्लाह तबारक व तआला ने अपने हुकूक के साथ साथ माँ बाप के हुकूक का जिक्र फरमाया है। वो कुरान जिसके नुक्ते का भी इनकार नहीं कर सकते, जिसके जबर का भी इनकार नहीं कर सकते, अगर इनकार किया जाए तो इस्लाम से खारिज हो जाता है। उसी कुरान में रब्बे कदीम ने एक मकाम पर नहीं बल्कि कई मकाम पर अल्लाह तबारक व तआला ने अपने हुकूक के साथ माँ बाप के हुकूम का जिक्र फरमाया है, अपनी इताअत के साथ साथ माँ बाप की इताअत का जिक्र फरमाया है। तबारक व तआला इरशाद फरमाता है, कुल तआला अतलु حرم ربكم عليكم الا تشركوا به شيئا وبالوالدين احسانا, اے محبوب آپ فرما دیجئے, اے لوگوں میں वो पढ़ करके सुनाओ जो तुम पर तुम्हारे रब ने हराम किया है, तुम पर तुम्हारे रब ने हराम किया है, वो ये है कि तुम किसी को अल्लाह का शरीक ना ठहराओ, वो बिल वालिदैन एहसाना, और अपने वालिदैन के साथ एहसान करो। प्यारे आका इरशाद फरमाते हैं कि अगर शिर्क के बाद सबसे बड़ा गुनाह कोई है तो वालिदैन के साथ बदतमीजी करना। प्यारे आका इरशाद फरमाते हैं, अल इशराक बिललाह हुकुकुल वालिदैन व क़त्लुन नफ्स, यानी अल्लाह के साथ किसी को शरीक ठहराना ये सबसे बड़ा गुनाह है, और उसके बाद अगर
अगर सबसे बड़ा गुनाह है तो वालिदैन की नाफरमानी करना, उसके साथ अगर उसके बाद अगर किसी गुनाह का बताया गया है वो कत्ल नफ्स यानी किसी नफ्स की कत्ल करना है। मोहतरम सामने इकराम, अब हम आपको क्या बताएं, जिस कुरान ने आपको बताया है हमारी तो सिर्फ जबान चल रही है, हम तो फरामीन खुदा आपको सुना रहे हैं, फरामीन रसूल सुना रहे हैं। अल्लाह इरशाद फरमाता है कि लोगों सुनो, वालिदैन की नाफरमानी ना करो, अपने वालिदैन की नाफरमानी करो, अपने वालिदैन की नाफरमानी हरगिज़ ना करो, इसलिए कि वो तुम्हारे माँ बाप है, उनके एहसान है कि तुमने इस दुनिया में आया है। मैं बताना चाहता हूँ मोहतरम सामने इकराम, हमारे और आपके आका प्यारे आका सैयदुल अंबिया सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम का अमल क्या है। हजरत अबू तुफैल रज़ियल्लाहु तआला अन्हु फरमाते हैं, आपका नाम आमिर बिन आपने तकरीबन हुजूर सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम की खिदमत में 8 साल जिंदगी गुजारी और 102 हिजरी में आपका इंतकाल हो जाता है। रिवायत में आता है कि आप सबसे आखिरी सहाबी हैं। हजरत उबै तुफैल फरमाते हैं कि मैं हुजूर अकरम सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम के साथ बैठा हुआ था, मैंने हुजूर अकरम सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम के साथ बैठा हुआ था, प्यारे नबी बैठे बैठे इतने में एक दाई आती है, एक प्यारी दाई आती है जो आपकी रसाई माँ है, वो जब सामने से आती है तो मुस्तफा करीम खड़े हो जाते हैं और खड़े होने के बाद अपने चादर मुबारक को बिछा देते हैं, चादर मुबारक को बिछा देते हैं और वो माँ जो रसाई माँ है जिनका दूध मुस्तफा करीम ने पिया था उस पर बैठ जाती है। मेरे आका सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम का ये अमल सारे मुसर्रत और हमारे उम्मतों को यह तालीम दिया कि मेरी उम्मतों सुनो, साई माँ का ये मकाम है कि मैं सैयदुल अंबिया होने के बावजूद भी मैंने अपने चादर मुबारक अपनी रसाई माँ के लिए बिछा दी तो अपनी माँ का मकाम कितना होगा, अपने माँ का मकाम कितना होगा। इसलिए जरूरी है दोस्तों कि आप और हमको चाहिए कि हम अपने वालिदैन की इताअत फरमा बरदारी करें, इसलिए कि अगर हमने अपने वालिदैन की नाफरमानी की गोया कि कुरान की नाफरमानी की है, अगर हमने वालिदैन की नाफरमानी की गोया फरामीन मुस्तफा की नाफरमानी की है, इसलिए हमें जरूरत है कि हम अपने वालिदैन की हुस्न करें, अपने वालिदैन के साथ हुस्न सुलूक करें, उनसे अच्छी तरह बात आए, लेकिन वालिदैन की भी जिम्मेदारी है। आखिरी बात मैं बताना चाहता हूँ, वालिदैन की सबसे बड़ी जिम्मेदारी यह है कि वो अपने बच्चों को तरबियत दे, अपने बच्चों को इखलाक मुस्तफा समझाए, अपने बच्चों के ज़हनों में कुरान और हदीस डाले। जब तक वो अपने बच्चों के ज़हनों में कुरान हदीस को नहीं डालेगा, जब तक नफ्स अपने बच्चों के ज़हनों में नहीं डालेंगे तो उन्हें पता नहीं चलेगा मेरा बाप का मकाम क्या है, मेरे वालिद का मकाम क्या है, मेरे वालिदैन का मकाम क्या है, खुद अपने नफ्स का मकाम क्या है, इस रब कायनात का मकाम क्या है जिसने हमें पैदा किया। इसलिए सुनो, बच्चों को खाना दो या ना दो, अपने बच्चों को साल में हजारों हजार के लिबास दो या ना दो, लेकिन उनके ज़हनों में शरीयत मुस्तफा डालो। के प्यारे इरशाद फरमाते हैं कि जो वालिदैन अपने पीछे अपने नेक लड़का को छोड़ जाता है वो उसके लिए सदका जारिया बन जाता है। यही वजह है कि आज मुंशी साहब ने एक नेक और साले बच्चा पैदा करके छोड़ा है, जिन्होंने अपने बाप की मोहब्बत में इतना बड़ा बचपा लाया, जिन्होंने अपने बाप की मोहब्बत में हम सामीन को हदीसे मुस्तफा और खुदाबाद खुदा सुनाने के लिए यहां पर इकट्ठा किया है। जिंदाबाद जिंदाबाद। बातों के साथ अपने गुफ्तगू को खत्म करना चाहता हूँ। वाकयात बहुत हैं, फजीलतें बहुत हैं, बस मुख्तसर आप यही समझें कि हमें फरामीन खुदा और फरामीन रसूल पर अमल करना होगा। हम अपने माँ बाप की जो है नाफरमानी नहीं करनी होगी, इसलिए कि बड़ी मेहनत से, बड़ी मुशक्कत से, बड़ी प्यार से उन्होंने हमें पाला है, हमारे बचपनों को संभाला है, हमारी जिंदगी को संभाला है, उनकी करम नवाजिश है कि हम अपने काम पर खड़े आए हैं। वालिदैन की दुआओं की बरकत है कि हम कुछ रुपए कमा रहे हैं। अगर वालिदैन पर दुआ कर दे तो तुम अगर लाखों रुपए कमा लो, चैन नहीं मिलने वाली, दिल को सुकून नहीं मिलने वाली है। इसलिए सुकून चाहते हो, वालिदैन की मोहब्बत में रहो,
والدین کی اطاعت و فرما برداری میں زندگی گزارو۔ بس انہی باتوں کے ساتھ میں اپنی گفتگو کو ختم کر رہا ہوں۔ استغفر اللہ ربی من کل ذنب واتوب الیہ، لا حول ولا قوۃ الا باللہ۔